बहुत समय पहले की बात है। एक गांव में दो भाई रहते थे, राम और श्याम। उनका छोटा सा घर था, एक बूढ़ी माँ और एक खेत जो उनके पिता ने छोड़ा था। राम बड़ा था, शांत, समझदार और मेहनती। श्याम छोटा था, चंचल, बातूनी और थोड़ा आलसी। माँ दोनों से बहुत प्यार करती थी और कहती, बेटा, साथ रहोगे तो सब ठीक रहेगा, लड़ोगे तो सब खो दोगे। खेत की जिम्मेदारी पिता के गुजर जाने के बाद खेत की देखभाल की जिम्मेदारी दोनों भाइयों पर आ गई। लाता, खेत जोतता, बीज बोता। श्याम थोड़ा देर से उठता था, कभी कभी खेत में आता, जल्दी थक जाता। राम कुछ नहीं कहता, बस मेहनत करता। श्याम सोचता, राम तो सीधा है, मैं तो मस्त रहूं। थोड़ा सा काम करके भी मेरा हिस्सा तो मिलेगा ही। महीनों की मेहनत के बाद खेत में फसल आई। गेहूं की सुनहरी बालियां लहलहा उठी। राम ने कहा, श्याम, इस बार बहुत फसल हुई है। आधी तू रख ले, आधी मैं। तू तो मेरा सबसे अच्छा भाई है। श्याम मुस्कुराया, बोला, अगर मैं राम को थोड़ा मूर्ख बना दूं, तो अगली बार पूरी फसल मेरी हो सकती है। श्याम ने राम से कहा, भाई, क्यों ना हम खेत को दो हिस्सों में बांट लें। जो खेत जोते वो अपनी फसल रखे। राम को बुरा तो लगा, लेकिन वह बोला। ठीक है, जैसा तू ठीक समझे। अब दोनों ने खेत बांट लिया, आधा राम का, आधा श्याम का। राम फिर भी मेहनत करता रहा। श्याम कभी कभी आता और खेत सूखने लगता। अगले साल बारिश बहुत कम हुई। राम ने नहर से पानी लाने की तरकीब सोची। रात रात भर जागकर खेत सींचा। श्याम ने कुछ नहीं किया। उसने सोचा, राम से मांग लूंगा। जब फसल आई, राम के हिस्से में कुछ अनाज निकला। श्याम के खेत में सिर्फ सूखा भूसा पड़ा था। श्याम शर्मिंदा हो गया। भाई, मेरी मदद करोगे ना? राम मुस्कुराया और बोला, श्याम, भूखे को खाना नैना पाप है। ले जा आधा हिस्सा। उस रात श्याम बहुत सोचता रहा। राम ने मुझे कभी नहीं टोका, न अपमान किया, फिर भी मैं स्वार्थी बना रहा। सुबह होते ही वह राम के पास गया, उसके पैरों में गिर पड़ा। भाई, मुझे माफ कर दो। मैं अब मेहनत करूंगा। अरे पगले, तू मेरा भाई है। भाई एक दूसरे से माफी नहीं मानते, साथ खड़े होते हैं। माँ सब देखती और आंखों में आंसू भरकर मुस्कुराती। मेरे दोनों बेटे अब सच में बड़े हो गए हैं। साथ रहोगे तो किस्मत भी तुम्हारे घर दस्तक देगी। इस तरह दोनों मनमुटाव बुलाकर साथ रहने लगे। अब श्याम भी राम की तरह मेहनत करता। अब गांव वाले भी बोलते, भाई हो तो राम श्याम जैसे।